और बात करने वाले उनके बारे में जिनकी ना सैलरी आती है और ना ही शर्म। दुनिया का सबसे आसान काम है तो वो MLM है। मुझे आज तक बहुत सारे लोग बोलते हैं ये दिक्कत आती है वो दिक्कत आती है, कोई दिक्कत नहीं आई, कोई दिक्कत नहीं आती और पैसे भी नहीं आते। फिर भी भाई ये लोग आपस में इज्जत इज्जत खेलते हैं। खेलिए इज्जत इज्जत, बढ़िए इज्जत इज्जत। स्वागत तो देखो, करोड़ों को समाप्त करने के बाद भी इतना स्वागत तो अर्जुन का भी नहीं हुआ था जितना करोड़ों का कैरियर खाने वाले इस दल्ले का हो रहा है। यही नाम है, कितने की है? 32 लाख दिखा रहा है। 32 लाख में कितने जीरो होते हैं ये पूछ लूं तो पैंट में 3 दिन तक टट्टी करेगा। मून ब्लैंक का नाम सुना है? नहीं सुना तो मेरे मुंह से सुन लेना, मून ब्लैंक। भाई मोंट ब्लैंक बोलना चाहता है क्या? कुछ भी प्रॉब्लम हो गाड़ी पहले बता देती है कि सर आगे से 1.5 किलोमीटर दूर पे एक्सीडेंट हुआ है, ध्यान से निकालो। सर ये सारी बातें गाड़ी इंग्लिश में बताती है या हिंदी में? नहीं, कभी सेमिनार इंग्लिश में नहीं देखा। सभी चमकते चेहरे डायरेक्ट सेलिंग की दुनिया, नेटवर्क मार्केटिंग की दुनिया से वास्ता रखते हैं। जो लड़के सिंगल होते हैं उनकी वर्जिनिटी यही ब्रेक करते हैं अर्ली एज में गांड मार के।